हेलो दोस्तों, ड्रग्स फार्मास्यूटिकल चैनल पे आपको फिर से स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम आपको जेडेक्स शुगर फ्री सिरप के बारे में बताना चाहता हूँ, जो कि यह डॉक्टर रेड्डी के द्वारा बनाया जाता है। और इसका उपयोग के बारे में बात किया जाए तो यह सूखी खांसी में, नाक बहना, गले में जलन, छींक आना, ये सब चीज़ बीमारी में काम आता है। तो दोस्तों, आप लोग को कैसा लगा वीडियो, लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।